الرحمن الرحيم وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا سورة النساء کا اصلاح معاشرہ کے لیے جو پہلا حکم دیا جا رہا ہے وہ ہے یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرنا اور بدسلوکی سے اپنے آپ کو بچا کر رکھنا. اس آیت مبارکہ کا مختصر خلاصہ یہ تھا کہ یتیم کے ساتھ سب سے بڑا حسن سلوک یہی ہے کہ اس کے لیے وراثت میں جو کچھ مال ہے وہ بغیر کسی تکلیف اور پریشانی کے جب وہ بالغ ہو جائے اور مال کے صحیح اور برے استعمال کو سمجھ جائے اس کا مال اس کے سپرد کر دیا جائے. اور اس دور میں جو عرب معاشرے میں اسلام کے آنے سے پہلے یتیموں کے مال کو کھانے کے جو ہیلے اور بہانے تھے کہ یتیم کا جو اعلیٰ قسم کا اگر مال ہوتا وہ خود لے لیتے اور اس کی جگہ پر جو ردی حصہ ہوتا وہ یتیم کو دے دیتے اور اسی طرح اپنے مال ان کے مالوں میں شامل کر دیتے اور جس سے یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ یتیم کا کتنا ہے اور ہمارا کتنا ہے, بس مل کر کھا جاتے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ نہ یتیم کا مال مکمل طور پر کھانا ہے اور نہ ہی کسی ہیلے اور بہانے سے ان کے مالوں کو کیا کرنا ہے, کھانا ہے. سمجھ آئے گی جناب؟ کل کے درس میں آپ نے یتیموں کے ساتھ بدسلوکی کے حوالے سے یہ بات سنی کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جو یتیم کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس کا قیامت کے دن پر ایمان نہیں ہے. اگر وہ قیامت کے دن کو مانتا ہوتا تو کبھی بھی یتیموں کے ساتھ بدسلوکی نہ کرتا. اللہ رب العزت نے سورۃ الماعون میں جو فرمایا کہ ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم, فرمایا کہ آپ کو ہم اس آدمی کی خبر دیتے ہیں جو قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے, اور قیامت کے دن کو جھٹلانے پر دلیل کیا ہے کہ فذلک الذی یدعو الیتیم, کہ وہ بندہ یتیموں کو کیا دیتا ہے, دھکے دیتا ہے, یتیموں کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے. تو بہرحال پہلا حکم جو سورۃ النساء میں اصلاح معاشرہ کے لیے دیا گیا ہے وہ ہے یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کرنا اور بدسلوکی سے اپنے آپ کو کیا کرنا, بچانا. اب اس کے لیے قرآن مجید فرقان حمید کا مختلف حوالوں کے ساتھ میں عرض کرتا ہوں کہ یتیم کے ساتھ جو بدسلوکی ہے اس کا تذکرہ تو آپ نے کل سن لیا کہ اس کے دنیاوی نقصانات کیا ہیں اور اخروی نقصانات کیا ہیں. یتیم کے ساتھ جو حسن سلوک ہے اس کے حوالے سے اس سے بڑی کوئی اہمیت والی بات نہیں ہو سکتی کہ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا سورۃ الضحیٰ کے اندر کہ فَأَمَّ الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, فَأَمَّ الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, کہ اے میرے حبیب اگر یتیم آپ کے پاس آ جائے فَلَا تَقْهَرْ, آپ کو بھی اس کو جھڑکنے کی اجازت نہیں ہے.
हालांकि ये तो हो ही नहीं सकता था कि ये जनाबे वाला बिला वजह किसी को झिड़क देना, बिला वजह किसी का मुंह जनाबे वाला उसको झिड़क देना, ये तो बद अखलाकी के जुमरे के अंदर आता है। बद अखलाकी और अल्लाह के हबीब, इन दोनों चीज़ों का तो आपस में कोई जोड़ ही नहीं है। लेकिन उसके बावजूद फिर अल्लाह ने खास तौर पर अपने हबीब से फरमाया फअमल यतीम फलाओ तकहर, कि ऐ मेरे हबीब यतीम को आपको भी झिड़कने की इजाजत नहीं है, समझेगी। और फिर अल्लाह ने इस सूरत में अपने हबीब को एक और अंदाज में यतीमी का तज़किरा सुनाया है, फरमाया मेरे हबीब आपको अपनी यतीमी भी तो याद आनी चाहिए ना, अलम यजिद का यतीमन फआवा, ऐ मेरे हबीब क्या आप यतीम नहीं थे, हम अल्लाह ने आपको यतीम ही पाया था, फआवा, और फिर उसने आपका कितना बेहतरीन ठिकाने का बंदोबस्त किया। इसलिए मेरे हबीब आप चूंकि खुद यतीमी के मराहिल से गुजर कर आगे तशरीफ लाए हैं, इसलिए यतीमों के साथ जो हुस्न सलूक है, यतीमों के साथ जो आला अंदाज है, उसको अपनाना ये आपके जिम्मे भी शामिल है। खास तौर पर फअम्मल यतीम फला तकहर, यतीम को झिड़कने की इजाजत नहीं, समझेगी जनाब। तो यतीम की जो तरबियत है और यतीम के साथ जो हुस्न सलूक है, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी खास तौर पर इसका क्या दिया गया, हुक्म दिया गया। दो हदीसे पाक पहले अर्ज कर देता हूँ आप हजरात के लिए इस सिलसिले में, कि यतीम के साथ जो हुस्न सलूक है और उसकी जो किफालत है उसका अजर व सवाब कितना है। ये बुखारी में इमाम बुखारी रहमहुल्ला ने बकायदा ऊपर जो उन्वान दिया है वो यही है, बाब फजल मई यऊल यतीमन, उस आदमी की फजीलत का बयान जो यतीम की परवरिश करता है, जो यतीम की क्या करता है, परवरिश करता है, समझ आएगी जनाब। ये हजरत सहल इबन साद अस्साईदी रदी अल्लाह तआला अनु से रिवायत है, अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं, काला, आपने इरशाद फरमाया, आना मैं, यानी आप अपना तज़किरा फरमा रहे हैं कि खुद मैं, वकाफिलुल यतीम, और यतीम की किफालत करने वाला, यतीम का सरपरस्त बनकर अपनी जिम्मेदारी को पूरा करने वाला मैं और वो आदमी, फिल जन्नति हाकजा, जन्नत में इस तरह होंगे, जन्नत में क्या है, इस तरह होंगे। इसका मतलब क्या होता है, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खास इशारा था, समझ आएगी। कयामत के हवाले से भी आपने जहां पर अपनी खत्म नबूवत के तज़किरे में अहादीस से मुबारका बयान किया तो आपने फरमाया कि जिस तरह ये दो उंगलियां मिली हुई हैं, इनके दरमियान कोई उंगली नहीं है, मेरे और क़यामत के दरमियान अब कोई नया नबी नहीं है। इसका क्या मतलब है कि अब मेरे बाद क़यामत ने आना है, मेरे बाद किसने आना है, क़यामत ने आना है, कोई नया नबी आ सकता नहीं है। इसी तरह ये आपका जो इरशाद है इसका भी यही मतलब है कि आपने फरमाया कि जिस तरह इन दो उंगलियों के दरमियान फासला नहीं है और ये दो उंगलियां आपस में करीब करीब हैं, जो यतीम का सरपरस्त बनकर उसकी जिम्मेदारी जो कफालत वाली है उसको पूरा करने वाला है, तो जन्नत में मेरे और उसके दरमियान भी कोई फासला नहीं होगा, समझ आएगी जनरल। वो लोग क्या होंगे, मेरे करीब होंगे, समझ आएगी जनाब। ये इशारा है कुर्बत के अंदर जनाबे वाला, कि मैं और वो जन्नत में क्या होंगे, बिल्कुल करीब करीब होंगे जनाबे वाला, मेरे और उनके दरमियान इतना फासला नहीं होगा। तो इससे बड़ी और क्या फजीलत हो सकती है। तो बहरहाल ये जो यतीमी का मामला है, अब कोई इंसान खुशी के साथ तो यतीम की परवरिश को अपने जिम्मे नहीं लेता, ये अल्लाह की तरफ से मामला बनता है कि घर के अंदर कोई आदमी चला जाए और उसके छोटे बच्चे रह जाए और फिर उनकी जनाबे वाला किफालत का मामला उसके सुपुर्द लग जाए जनाबे वाला, तो अल्लाह की तरफ से मामला है। अल्लाह का हुक्म समझकर जो उसका जिम्मेदार बनकर कमा हक़ुहु उस जिम्मेदारी को पूरा करेगा, तो चूंकि काम बड़ा मुश्किल है इसलिए अल्लाह की तरफ से अजर भी क्या है, बहुत बड़ा है, समझ आएगी। अल्लाह क्यों, आप देखें ना जो अभी हुक्म चल रहा है माल के हवाले से खास तौर पर, फिर इससे अगली मुत्तसिल आयत में यतीम लड़कियों का तज़किरा आ रहा है कि यतीम लड़कियों के साथ निकाह के हवाले से लोग बड़ी ज्यादतियां किया करते थे, वातुल यतामा, उससे आगे अल्फाज आ रहे हैं,
कि यतीमों व इन खिफ्तुम अल्ला तुक्सितु फिल यतामा, यतीम लड़कियों के साथ निकाह के बारे में कबल अल इस्लाम लोग बड़ी ज्यादतियां करते थे जनाबे वाला, तो उन ज्यादतियों का पूरा एक इसके बाद पहले माल देने का तज़किरा है, फिर यतीम बच्चियों के साथ निकाह के हवाले से जो मसाइल आ रहे हैं उसमें आप देख लेंगे कि सरपरस्त जो है उसकी कितनी बड़ी जिम्मेदारी है उनके माल के हवाले से, और अगर बच्चियां यतीम रह गई हैं तो उनके निकाह के हवाले से किस तरह मसाइल है। तो जो आदमी इन जिम्मेदारियों को पूरा करेगा, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि काम उसने बड़ा मुश्किल किया है तो मैं उसके लिए अजर व सवाब भी बहुत बड़ा बयान कर रहा हूं कि जन्नत में मेरे और उसके दरमियान कोई फासला नहीं होगा, वो जन्नत में क्या होगा मेरे बहुत ही करीब होगा। अब ये ईमान वालों के लिए बहुत बड़ी फजीलत है, जन्नत का शौक रखने वाले लोगों के लिए ये बहुत बड़ी बात है कि कयामत के दिन अल्लाह के हबीब का कुर्ब नसीब हो जाए, अल्लाह के हबीब की रफाकत हासिल हो जाए। मेरे ख्याल में इससे बड़ा और कोई एजाज और इनाम नहीं है। लेकिन चूंकि अक्सर जैसे हमारे दोस्त हमें कहते हो साजी तो दुनिया का केड़ा पता है, दुनिया बड़ी मिट्टी है, बड़ी होश है। कल हम एक जगह के ऊपर बैठे हुए थे, एक होटल के ऊपर ऐसे ही कोई काम था, तो मुझे कह रहा था साजी दुनिया का जो मतलब आप बयान करते हैं वो दुनिया नहीं होती, वो आखरत होती है, दुनिया और चीज का नाम है। दुनिया ये है कि हर आदमी को सबक सिखाया जाए, हर आदमी को क्या सिखाया जाए, ये दुनिया है, जो तुम फूंक फूंक के कदम रखते हो ये तो दुनिया नहीं, ये तो आखरत है। समझेगी जनाब, दुनिया ये है कि जो आदमी भी आपके साथ मुआमला करे ना, 4 दिन पीछे उसको याद आता रहे, ये दुनिया है। मैं बड़ा हैरान हो गया उसके, उसने पहले बात की, मैंने कहा ये क्या दुनिया है, उसने कहा जो तुम बताते हो वो दुनिया नहीं, वो तो आखरत की तैयारी है। दुनिया जो है ना, दुनिया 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 जो है, दुनिया यही है कि अगर कोई बंदा आपसे पैसे ले बाद में उसको वापस लेने पड़े तो उसको पीछे भी एक सदी तक याद तो रहे ना कि मैंने इससे इसको कुछ दिया था और फिर मैंने इससे क्या है कुछ लिया था। और किसी के साथ कोई मुआमला हो तो 4 दिन पीछे भी उसको याद रहे कि मैंने फलां बंदे के साथ कोई मुआमला, जो बातें आप करते हैं ये क्या दुनिया है, ये तो आखिरत की तैयारी है। आप तो लोगों को डराते रहते हैं ये करोगे तो ये होगा, भाई ये दुनिया नहीं है, दुनिया ठगी का नाम है। वो मुझे बता रहा था उस्ताद जी दुनिया किस चीज का नाम है, ठगी का नाम है, ठगी नहीं है तो दुनिया, दुनिया ठगी का नाम है। समझ आ गई, जो तुम अब, मैं बड़ा हैरान हो गया, कल मैं सारा दिन सोचता रहा, मैंने कहा अपने दोस्तों को ये कारगुजारी भी सुनाऊंगा, बिल्कुल कल जोर से पहले की बात है। तो कह रहा था ये दुनिया नहीं है जो आप बताते हैं, ये तो जनाबे वाला दुनिया वही है जो मुशरिकीन अरब करते थे, दुनिया वही है जो यहूद व नसारा के उलमा करते थे, दुनिया तो वही है। दुनिया का मतलब तो है दुनिया कमाना, दुनिया का मतलब तो है कि दुनिया में चौधरी बनना, और वो ठगी के बगैर आदमी बन सकता नहीं है। यहूद व नसारा के जो उलमा थे उन्होंने जो दुनिया बनाई थी को तो किसके जरिए से, हक बयान करके या हक को छुपा कर। तो कहते हैं ये दुनिया है, ये दुनिया है दुनिया बनाना, समझ आएगी। और जो बनी इसराइल के ताजर थे जनाबे वाला, बद्दियानत ताजर थे, कि स्पेशल नबी उनकी तरफ आए कि तिजारत में डंडी नमा, शुएब अलैहिस्सलाम की पूरी बेसत जो है इस वक्त कहता है ये दुनिया है, ये दुनिया है, जो तुमने दुनिया समझ रखी है वो तो